सबसे पहले आप लोग ये साउंड इफेक्ट सुनो। जो आप लोग ने साउंड इफेक्ट सुना है वो कॉपीराइट किया, मतलब अपने वीडियो में यूज करोगे तो कोई कॉपीराइट आपके वीडियो में नहीं आएगा। मैं आप लोग को इस वीडियो में फ्री में नो कॉपीराइट का साउंड इफेक्ट का ऐसा ट्रिक बता दूंगा, मतलब वहाँ पे भर भर के साउंड इफेक्ट है, मतलब बिहारी भाषा में बता दूं तो वहाँ पे साउंड इफेक्ट का मतलब खजाना ही है। और आप लोग फनी या कॉमेडी या किसी भी प्रकार के रील्स या ब्लॉग बनाते हो तो साउंड इफेक्ट का आप लोग को जरूरत बहुत पड़ता होगा भाई। और आप लोग ये वीडियो पूरा लास्ट तक देख के जाना भाई, आप लोग भी बोलोगे भाई गजब का ट्रिक तुमने बताया है। और इस वीडियो में आप लोग को ये भी बता दूंगा कि साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करके एडिटिंग समय में अपने साउंड इफेक्ट को वहाँ पे यूज कर सकते हो और लगा सकते हो। और मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि जितने भी आप लोगों को साउंड इफेक्ट के लिए प्रॉब्लम आ रही होगी इस वीडियो में आप लोग लास्ट तक सब खत्म कर दूंगा। बस एक बार यार, बस एक बार मेरे पे भरोसा करके मेरे वीडियो लास्ट तक देख के चल जाओ। बस आप भी लास्ट में बोल के जाओगे थैंक यू। बस आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है भाई, देखो इस वीडियो को बनाने में, रिसर्च करने में, इसको एडिट करने में, इसको अपलोड करने में बहुत मेहनत लगता है मेरे भाई। आप लोग उस मेहनत से आप लोग से कुछ नहीं मारे हैं, बस एक वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो अब वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो देख सकते हैं हमारे फोन स्क्रीन आप लोग को दिखाई दे रहा हो। तो सबसे पहले आप लोग आ जाना यहाँ पे गूगल पे यहाँ पे आ जाने के बाद माई इंस्टेंट यहाँ पे सर्च कर लेना है। देखो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पे सेम टू सेम मैसेज सर्च कर लेना भाई। देखो यहाँ माई इंस्टेंट यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद ऐसे आप लोग को इंटरफेस खुलेगा। देखो यहाँ पे फर्स्ट में यहाँ पे लिंक खुल जाएगा, माई इंस्टेंट यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है ना, यहाँ पे रेड कलर के यहाँ पे टिक लगा हुआ है, यहीं पे देखो यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे ऐसे इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखो ऐसा इंटरफेस थोड़ा खुल गया। देखो यहाँ पे काफी सारा साउंड इफेक्ट है, मतलब जितना भी ये दिख रहा है ना आपको, मतलब रेड वाला, ये येलो कलर वाला, ये ग्रीन वाला, इतना भी आपको दिख रहा है ना, सब साउंड इफेक्ट ही। देखो आपको प्ले करके एक सुनाता हूँ। देखो यहाँ पे प्ले करता हूँ। देखो आप लोग सुनाई दिया ना, सब साउंड इफेक्ट ही है। देखो और प्ले करके आपको दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे जहाँ भी क्लिक करोगे ना भाई साउंड इफेक्ट ही है, जहाँ मतलब आप ऑलराउंडर देख सकते हैं। यहाँ पे साउंड इफेक्ट का मतलब खजाना ही है, मतलब जैसा आप लोग साउंड इफेक्ट खोजोगे ना भाई वैसे मिल जाएगा। मतलब देखो, मतलब जहाँ भी आप लोग प्रेस करोगे ना सब साउंड इफेक्ट ही है। देखो भाई वीडियो को स्किप मत करना, आपको वीडियो में, इस वीडियो में आप लोग को सब कुछ बता दूंगा। देखो इसको डाउनलोड कैसे किया जाता है, ये ऐप में आपको एडिटिंग कैसे करोगे, यहाँ पे साउंड इफेक्ट कैसे यूज करोगे, सब कुछ आप लोग को इस वीडियो में बता दूंगा। इस वीडियो में बने रहो। देखो आप बताता हूँ इसको डाउनलोड कैसे किया जाता है। देखो डाउनलोड करना है, मतलब फा वाला है। देखो इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे नीचे पे फाइल जहाँ लिखा है ना, यहाँ पे वहाँ पे ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे क्लिक कर दोगे, यहाँ पे देखो यहाँ पे ऐसा इंटरफेस खुलेगा। इंटरफेस खुलने के बाद देखो यहाँ पे MP3 यहाँ पे दिख रहा है, डाउनलोड MP3 लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे सब कुछ करते हैं, मतलब शेयर भी कर सकते हैं, कॉपी लिंक भी कर सकते हो, रिपोर्ट लिखा है, यहाँ पे डाउनलोड MP3 लिखा हुआ है। तो हमको डाउनलोड करना था, पहले डाउनलोड पे से क्लिक करना है। डाउनलोड पे से क्लिक कर देंगे आप लोग का। देखो यहाँ पे डिटेल्स ओपन दिखाई दे रहा है। देखो यहाँ पे डाउनलोड हो गया आपको। देखो यहाँ पे सुनाई देते हैं, आप लोग को सुनाता हूँ। देखो यहाँ पर डाउनलोड हो गया। देखो इसको बैक कर देना है। देखो तुमको डाउनलोड करने के लिए तो बता देना कैसे डाउनलोड किया जाता है। देखो अब बताता हूँ तुमको शेयर करके, मतलब VN ऐप में कैसे एडिटिंग कर पाओगे, वहाँ पे यूज कर सकते हो। देखो उसके लिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे शेयर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे शेयर पे से क्लिक करना है। शेयर पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे शो करेगा। आपके फोन में देख लेना कहाँ पे शो कर रहा है। देखो मेरे फोन में यहाँ पे शो कर रहा है, VN यहाँ पे शो कर रहा है ना, देख लेना आपके फोन में कहाँ शो कर रहा है। तो मेरे फोन में यहाँ पे VN शो कर रहा है। यहाँ पे VN पे से क्लिक कर देता हूँ। VN पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका VN ऐप यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे सर्च करने पर देखो यहाँ पे 3 ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पे म्यूजिक पे से क्लिक करना है ना, म्यूजिक पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे मतलब सेव करने का बताएगा, मतलब कैसे सेव करोगे, कौन से नाम से यहाँ पे सेव करोगे। तो उसके लिए आप लोग को प्लस के आइकन पे से क्लिक करना है। प्लस के आइकन पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना नाम कुछ भी लिख लेना है। देखो मैं अपना नाम कुछ भी लिखता हूँ, प्रिंस राज लिख लेता हूँ। देखो प्रिंस राज लिख लिया, अपने नाम से सेव कर लिया। तो मतलब देखो यहाँ क्रिएट एल्बम लिखा हुआ है ना, यहाँ पे क्रिएट एल्बम पे से क्लिक करना है। क्रिएट एल्बम पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका मतलब वो म्यूजिक वहाँ पे सेव हो जाएगा। देखो आपको एडिटिंग करने के समय मैं बताता हूँ कैसे यूज कर सकते हो। कुछ नहीं करना है, ऐसे काट देना है। काटने के बाद यहाँ पे देखो वहाँ से कट करने के बाद अपना VN ऐप यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। VN ऐप इंस्टॉल करोगे, यहाँ पे बैक कर लेना है। यहाँ से अपना वीडियो सिलेक्ट कर लेना है। देखो यहाँ पे प्लस का आइकन दिख रहा है ना, यहाँ पे प्लस के आइकन पे ऐसे क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे यहाँ पे क्लिक करके यहाँ सेव पे क्लिक करके यहाँ वीडियो जो एडिट करना चाहते हैं वीडियो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। देखो यहाँ मैं वीडियो अपना सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे नेक्स्ट पे से क्लिक कर देता हूँ। देखो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया अपना वीडियो जो एडिट करना है। वीडियो में मतलब म्यूजिक लगाना है। देखो इस वीडियो में आप लोग को म्यूजिक लगाना है। देखो यहाँ पे कैसे म्यूजिक लगाया जाता है। यहाँ पे म्यूजिक के यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना ऊपर में, यहाँ पे इस पे प्लस के आइकन पे से क्लिक करना है। प्लस के आइकन पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे म्यूजिक का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, म्यूजिक का ना, से म्यूजिक पे से क्लिक कर देना। म्यूजिक पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो यहाँ पे साइड में यहाँ पे माई म्यूजिक यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आपको, माई म्यूजिक, इस पे ऐसे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो जिस नाम से आप सेव किया था उस नाम से यहाँ पे आ जाएगा। प्रिंस राज के नाम से सेव किया था ना, देखो यहाँ पे शो कर रहा है यहाँ पे। तो उस पे ऐसे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने
करने के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका म्यूजिक यहाँ पे आ जाएगा। देखो यहाँ पे यूज दिखाई दे रहा है ना साइड में, यहाँ पे यूज पे से क्लिक कर देना है। यूज पे से क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे म्यूजिक यहाँ पे शो करेगा, यहाँ पे सही के निशान दिखाई दे रहा है यहाँ पे लास्ट में। यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो, अब देखो प्ले करके अपना वीडियो दिखाता हूँ। देखो आप लोग को सुनाई देगा, देखना है, सुनाता हूँ। यहाँ पे बता दिया आप लोगों को साउंड इफेक्ट कैसे यूज किया जाता है। देखो अब बताता हूँ आप लोगों को कैपकट में कैसे यूज किया जाता है। देखो कैपकट में कोई अपना वीडियो एडिट करता है तो उसमें बता देता हूँ कैसे। अब बताता हूँ कैपकट में कैसे यूज किया जाता है। देखो कैपकट को ऐसे इंस्टॉल कर लेना, कैपकट को ऐसे इंस्टॉल कर लेना है अपने वीडियो फोन में। उसके बाद यहाँ पे प्लस के आइकन पे से क्लिक करना है। प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद अपना वीडियो आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है। जो वीडियो मतलब एडिट करना है वो वीडियो अपना सिलेक्ट कर लेना है। देखो मतलब अपना वीडियो में सिलेक्ट कर लेता हूँ। देखो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे एड पे से क्लिक कर देता हूँ। एड पे से क्लिक करने के बाद यहाँ पे मतलब कैपकट में यहाँ पे टाइम लाइन पे वीडियो आ जाएगा। देखो यहाँ पे बता देता हूँ यहाँ पे कैसे शो करता है साउंड इफेक्ट, कहाँ पे साउंड इफेक्ट यहाँ पे शो करता है। देखो उसके लिए देखो यहाँ पे कुछ नहीं करना है। यहाँ पे साउंड इफेक्ट में यहाँ साउंड का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा नीचे में, यहाँ साउंड पे से क्लिक करना है। यहाँ पे फिर साउंड के पे से यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे साउंड का इस पे। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं करना है। यहाँ पे मतलब देखो यहाँ पे 4 गो दिख रहा होगा आप लोगों को, मतलब 4 गो प्लेटफॉर्म यहाँ पे दिखता है। मतलब तो सेकंड वाले पे क्लिक करना है। सेकंड वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिवाइस यहाँ पे दिख रहा है ना, यहाँ पे डिवाइस पे से क्लिक करना है। डिवाइस पे से क्लिक करने के बाद देखो यहीं पे आप लोग को शो करेगा जो साउंड इफेक्ट मतलब वहाँ से डाउनलोड करोगे, मतलब जो बताए हैं आप लोग को, मतलब जो प्लेटफॉर्म आप लोग को बताए हैं वहीं से मतलब डाउनलोड करोगे ना, यहीं पे शो करेगा। देखो बता दिया ना। देखो यहाँ पे देखो आपको सुना देता हूँ जो मतलब डाउनलोड किया हूँ मैं। देखो मतलब 4 गो यहाँ पे डाउनलोड किया था। देखो यहाँ पे यूज करना है। देखो उसके लिए बता देता हूँ। यहाँ पे प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे प्लस पे से क्लिक करोगे। प्लस पे से क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे आ जाएगा अपना साउंड इफेक्ट। देखो यहाँ पे आ गया ना। देखो यहाँ पे आपको सुना के दिखा देता हूँ। पैसा कमाना, देखो यहाँ पे मतलब लाइफ में पैसा कमाना क्यों, देख रहे हो, पैसा कमाना क्यों देखो यहाँ पे शो करने लगा ना। तो आप लोग को साउंड इफेक्ट का सारा ट्यूटोरियल अब बता दिए हैं। और कैसा मेरा वीडियो लगा, अच्छा वीडियो लगा हो तो चैनल को एक सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए राधे राधे।